आए हमारे पैसे कद को दे रही तू? कौन से पैसे? अरे खड़ा हुआ क्या देख रहा है, इसके गांठ में पाड़। लोगने को हाथ लगाने से पहले उसके लोग से मिल। हाँ तो भाई तेरे से भी मिल लेंगे, तू दे दे हमारे पैसे। ना लवली की क्रीम लाई थी हमारी दुकान पे से। पैसों वाली बात है। और फिर तो इससे मिल लो। पैसे निकल कम को दे रही।